बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हिकमत और रूहानियत के राज। नाजरीन, आज के हमारी इस वीडियो का मौजू ऐसे लोगों के लिए है जो हर वक्त या दुराने काम, जमाई या अंगड़ाई का सामना रहता हो। इसलिए अपने काम करने की जगह पर भी ध्यान दें। अपने मेज़ या डेस्क को साफ़ सुथरा रखें। तमाम अहम कागजात और फाइलें संभाल कर दराज़ों में रखें। डेस्क या मेज़ के ऊपरी हिस्से पर फाइल फोल्डर, पेन होल्डर और दीगर रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाली अशियाँ सलीके से रखें। अगर कंप्यूटर भी डेस्क पर रखा है तो इसकी बाकायदगी से सफाई रखें। ये यकीन कर लें कि दफ्तर में रोशनी का इंतज़ाम मुनासिब है। ख़ास तौर पर आपकी कुर्सी, कंप्यूटर की स्क्रीन, कीबोर्ड, टेलीफोन फाइलें और पेन होल्डर मेज़ के या डेस्क के करीब तरीन रखें। कुदरती रोशनी की गैर मौजूदगी और ज़्यादा देर तक बैठने का एक जैसा अंदाज असाब को थका देता है। तबीयत बोझल हो जाती है और जिस्म कुछ देर के लिए आराम करना चाहता है। इसकी अलामात में बार बार जमाई आना, दबाव में इजाफ़ा और काम पर से ध्यान का हटना शामिल है। इसका सबसे आसान हल यही है कि हर 45 से 50 मिनट बाद 3 से 5 मिनट का वक्फ़ा ज़रूर कर लें और ज़रा सी चहलकदमी भी कर लें। याद रखें कि जब तक आप ख़ुद अपने लिए वक़्त नहीं निकालेंगे, आपके ये मसले का हल नहीं हो सकता। ख़ास तौर पर वो अफराद जिनके काम की नौयत में कंप्यूटर का इस्तेमाल ज़्यादा हो, इन्हें चाहिए कि छोटे छोटे वक्फ़ों की शदीद ज़रूरत है। ख़ास तौर पर इन वक्फ़ों के दौरान पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें। चंद लम्हों के लिए सुकून के साथ बैठ जाएं। कुछ देर कुर्सी की पुश से सर को लगाएं और आंखें बंद कर लें। गहरी सांसें लें। ये वर्जिश न सिर्फ जिस्म में दौरान खून के फ़ाल को बेहतर करेगी, बल्कि दिमाग को काम करने के दबाव से कुछ देर के लिए आज़ाद करके इसे दोबारा फ़ाल करती है। हम में हर शख्स कुछ न कुछ अफरादी खसूसियत का मालिक ज़रूर होता है और हम सब जानते हैं कि दिन में एक ऐसा वक्त ज़रूर आता है जब इंसान की तवानाई बढ़ जाती है और दिन के बाकी औकात के मुकाबले में ज़्यादा चुस्त तवाना होता है। आप अपना जायज़ा लें और ये देखें कि आप दिन के किस वक्त सबसे ज़्यादा पुरसुकून होते हैं। अपने दिन के अहम काम, ख़ास तौर पर मुलाजमत के हवाले से अहम टास्क इसी वक्त सर अंजाम दें जब आप अपने आप को मुकम्मल चुस्त और तवाना महसूस करें। बाज़ मुलाजमत पेशा अफराद अपनी सेहत की तरफ से हमेशा ही गाफिल रहते हैं। पानी पीने के मामले में अक्सर गफलत के साथ रहते हैं। दिमाग और जिस्म की तवानाई को बरकरार रखने के लिए दिन में कम अज़ कम 8 गिलास पानी तो ज़रूर इस्तेमाल करें। पानी की गैर मुतवाज़न मिकदार दिमाग पर मनफी असरात मरतब करती है और इसी तरह काम करने की सलाहियत भी मुतासर होती है। अगर दफ्तरी औकातकार में चाय, काफ़ी और कोला मशरूबात के इस्तेमाल की आदत है तो इसे किसी नबाताती चाय जैसे सब्ज़ चाय से बदल डालिए। चाय, काफ़ी और कोला मशरूबात में मौजूद कैफ़ीन की मिकदार दिमागी असाब को सुस्त करती है और यूँ जिस्मानी ज़हनी सेहत भी मुतासर होती है। थकन और काम में दिन न लगने की एक अहम वजह देर से सोना, जल्दी उठना यानी नामुनासिब नींद भी है। जल्दी सोने की आदत अपनाइए ताकि जल्द उठ सकें। अपने इर्द गिर्द इस बात का जायज़ा ज़रूर लीजिए कि दफ्तर के दीगर साथियों से पूछिए कि इनके मामूलात क्या हैं। मुशाहदा से ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि मुकम्मल और भरपूर नींद के लिए मजमूई कारकर्दगी इन लोगों से ज़्यादा होती है जिनकी नींद पूरी नहीं होती। दिन के भरपूर आगाज़ के लिए ये नहायत ज़रूरी है कि आप मंदरजा असूलों को ज़रूर अपनाएंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मैं अपने मोहतरम नाजरीन से इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।